नमस्कार मित्रों। चोर को खांसी और संत को दासी मुसीबत में डाल देती है। प्रेम देने से बेटा बिगड़े, भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर बिगड़े, धोखा देने से यारी। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित्त मिले तो चेला। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित्त मिले तो चेला। मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना रहो अकेला। यही सूत्र को लेकर आप जीवन में चले, मस्त रहोगे, स्वस्थ रहोगे। जय श्री